हेलो दोस्तों, सभी को राधे राधे। तो आज आपके लिए एक सिरप लेके आए हैं एलेक्स। तो बात करते हैं पूरी सिरप पे। जो एलेक्स सिरप है आपका, ये आपका सूखी खांसी के लिए होता है और ये अडल्ट के लिए होता है। जो इसको मैन्युफैक्चर करती है, इसको ग्लेनमार्क इसको मैन्युफैक्चर करती है। और एलेक्स में आपका जूनियर बच्चों के लिए अलग आता है, अडल्ट के लिए जैसे आपके सामने है ही। इसमें एलेक्स एल भी आता है और शुगर फ्री और एक नॉर्मल में आपका ही आता है। और इसके रिव्यू बहुत अच्छे हैं, आप डॉक्टर से कंसल्ट करके अपना ये ले सकते हैं। एमआरपी इसकी 154 है, जो आपकी 100 ml की पैकिंग में आती है। बाकी ऐसी मेडिसिन की जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।